हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे और हम भी यहाँ पे खैरियत से। तो अभी यहाँ पे हो रहा है सुबह का टाइम। सुबह के बज रहे हैं 7। हम उठे थे 7 बजने में 15 मिनट थे, तब उठे थे। देखा हमने कि आज धूप नहीं है, तो हम अपना पहले जो पेंडिंग काम पड़ा है वो निपटा लेते हैं, मतलब छत झाड़ना, जो कि आप देख रहे हैं। अभी हम छत को झाड़ रहे हैं। ये मेरा बहुत दिनों से काम पड़ा हुआ था, जो कि हमें करना था और बहुत दिन से नहीं हो पा रहा था, और इसे देख देख के बहुत टेंशन हो रही थी कि कैसे भी ये झड़ जाए। क्योंकि जब कोई चीज़ ख़राब होती है तो बस यही लगता है कि साफ़ हो जाए, कैसे भी बस साफ़ हो जाए, उसके बाद आराम से बैठें हम। तो ये काम नहीं हो पा रहा था, क्योंकि बच्चों की छुट्टी होगी। उसके बाद हम थोड़े से काहिल हो गए कि थोड़ी सी देर में उठने लगे। वैसे बच्चों की छुट्टियां होती नहीं थी, बच्चे स्कूल जाते थे, और बच्चों की स्कूल जाने की वजह से हमें जल्दी उठना पड़ता था। लेकिन बच्चे स्कूल जाते थे, हम जल्दी उठते थे, लेकिन उसमें भी थोड़ी सी देर हो जाती थी हमें। उठते हम जल्दी थे, लेकिन जो है बच्चों की वजह से देर हो जाती थी। उनका लंच बॉक्स तैयार करना, उनका नाश्ता तैयार करना, उसके बाद घर के सारे काम करना, उसे करने में भी सारे इतना टाइम हो जाता था कि हम इसे कर नहीं पाते थे। तो अभी हमें थोड़ा सा टाइम मिला, देखा कि छत पे धूप नहीं है, तो आज हम यहाँ पे आ गए छत झाड़ने। ये मेरा भी काम निपट जाता है। फिर उसके बाद हम चलेंगे, नाश्ता बनाएंगे। नाश्ता बनाएंगे, पहले हम किचन को भी साफ़ करेंगे, क्योंकि अभी हमने किचन में भी झाड़ू नहीं लगाई। झाड़ू लगा के फिर उसके बाद जो है हम अपना नाश्ता बनाएंगे। तो अभी यहाँ पे बच्चे थोड़ा सा कबाड़ फैला देते हैं, इसे समेटना है। ये हमने आपको बताई थी चारपाई, इसे जो है हम हटवा देंगे। अब पहले हमारे वहाँ मिट्टी का चूल्हा था, वो जलता था, जिससे जो भी कबाड़ होता था सब साथ में जल जाता था उसके, और सारा कबाड़ साफ़ हो जाता था घर से। लेकिन अब जो है मिट्टी का चूल्हा नहीं जलता हमारे वहाँ। अब जो है गैस पे ही रोटी वोटी पकती है। पहले मेरे ससुर थे, अब एक्सपायर हो गए वो चूल्हे की रोटी खाते थे। उसके बाद भी बहुत दिनों तक चूल्हे की रोटी पकती रही, लेकिन जब फिर उसके बाद जो है देखा छोटी फैमिली, फिर इतना कौन झाड़ करे जाए, चूल्हा जलाए, फिर उसके बाद जो है बंद हो गई रोटी चूल्हे बनना। इस वजह से जो है ये थोड़ा सा कबाड़ा रह गया। अगर चूल्हा जलता होता तो अभी तक की चारपाई वारपाई सब जल चुकी होती। तो अभी यहाँ पे मेरी छत जल चुकी है। उसके बाद हमें ये कूड़ा जो आप लोग देख रहे हैं इसे उठा लेना है। फिर उसके बाद हम किचन में चलते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी हम आ चुके हैं किचन में। किचन में आने के बाद हमने पहले गैस के चूल्हे पे हमने कपड़ा मारा, और उसके बाद जो हमने किचन में झाड़ू लगाई। और अभी आप लोग देखिएगा मेरे किचन में कितना कूड़ा निकला है। बल्कि कल हम दिन भर अपने किचन में नहीं आए हैं, क्योंकि कल हम घर गए थे अपनी अम्मी के घर, और मेरा किचन का कोई भी काम नहीं था। और इसके बावजूद मेरे किचन में इतना कूड़ा निकला है, क्योंकि जो है मेरे बच्चे बहुत शैतान हैं। हम अपने बच्चों की तारीफ़ आपके सामने नहीं करेंगे, बच्चे बहुत शैतान हैं। और वो आए होंगे किचन में, थोड़ी सी जो है गड़बड़ करके चले गए। किचन में चाय की पत्ती थी, वो फेंक के चले गए, और बहुत सा सामान ऐसा था वो फेंक के चले गए। और यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे तो कुछ भी कूड़ा नहीं पड़ा था, थोड़ा ही बहुत पड़ा था। लेकिन उसके बाद अभी देखिएगा आप लोग, कितना ढेर सारा जूस पिया, उसका रैपर भी यहीं डाल के चले गए सब बच्चे। तो ये देखिए कितना ढेर सारा कूड़ा निकला। ये सब ड्रॉर से निकाला उन्होंने, ये जो मिर्चे विर्चे सब रखी थी, ये सब ड्रॉर से निकाल के सब फेंकी थी उन्होंने। तो अभी हम यहाँ पे किचन साफ़ करके फिर हम नाश्ता बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी यहाँ पे मेरी झाड़ू लग चुकी है। इसके बाद हम हाथ पैर धो लेंगे, मुंह धुल लेंगे, उसके बाद जो है नाश्ता बनाएंगे। तो अभी हम यहाँ पे नाश्ता बना रहे हैं। यहाँ पे मेरी चाय भी बन चुकी है, और एक तरफ पराठा बन रहा है। ये भी हो चुका है मेरा काम। तो अभी हम बच्चों को नाश्ता करा देंगे। ये मेरे छोटे बेटे का नाश्ता है, जिसमें वो बिस्कुट खाता है, उसके बाद यही रस होते हैं जो वो खाता है। उसके बाद वो कोई भी जैसे पराठा नहीं खाता, उसकी आदत है रस खाने की, और 2 बच्चों की आदत है वो पराठा खाने की। तो ये वो रस खाएगा और वो लोग पराठे खाएंगे। तो अभी हम यहाँ पे उसे भी नाश्ता कराए दे रहे हैं। फिर उसके बाद जो है मेरे दोनों वो बच्चे भी नाश्ता कर लेंगे। फिर उसके बाद हम रूम साफ़ करेंगे।
अभी हमने यहाँ पे डस्टिंग क्लीन और रूम साफ़ कर लिया, सब हो गया है। इसके बाद मेरे फ्रिज में रखे थे तरबूज और खरबूजे, उन्हें कट कर लेंगे। फिर उसके बाद हम जाएंगे नहाने। अभी हमने यहाँ पे तरबूज और खरबूजा कट कर लिए। उसके बाद जो भी छिलके थे वो हमने काट के रख दिए हैं। ये बकरी को दे देंगे, बकरी खा लेगी, कोई भी चीज़ उसमें से वेस्ट नहीं होगी। और उसके बाद हम चलेंगे नहाएंगे चल के। तो अभी हम यहाँ पे नहा के आ चुके हैं। यहाँ पे अभी हम नहा के आ चुके हैं। उसके बाद हम अपने बालों को सुलझा लेंगे और उनकी चोटी बना लेंगे। फिर उसके बाद हम चलेंगे डॉक्टर के वहाँ। तो डॉक्टर के वहाँ क्यों चलेंगे आगे चल के आप वीडियो में देखिएगा। हेलो एवरीवन, तो अभी हम अपना ये नकाब ओढ़ के रेडी हो चुके हैं और सारा काम हो चुका है। बस सुबह का सारा काम हो चुका है, लंच बनाना बस रह गया है। तो अभी हम कहाँ जा रहे हैं भी हम आपको बताएंगे। मेरे कुछ कान में कुछ दिनों से प्रॉब्लम हो रही है, जैसे कान में आवाज़ें आना और खड़े होना तो चक्कर आके कान सुन हो जाना, कान में सी सी और साए साए की आवाज़ें आना, इन सब की प्रॉब्लम हो रही है। बहुत पहले मेरे होती थी ये सब प्रॉब्लम, लेकिन फिर हमने इसका इलाज करवाया तो मेरे ठीक हो गई थी। फिर उसके बाद अल्लाह जाने क्या हुआ, उसके बाद फिर 1 महीना हो चुका है, फिर से मेरे लगातार ऐसी कंटिन्यू 24 घंटे आवाज़ें आ रही हैं। जिस वजह से पहले सिर्फ आवाज़ें आती थी, लेकिन अब मेरा कान सुन होने लगा है, जिसकी वजह से हमें बहुत दिक्कत हो रही है। इस वजह से अब हम जा रहे दिखाने। पहले हम होम्योपैथी वाले डॉक्टर को दिखाएंगे, अगर उनसे फ़ायदा हमें नहीं हुआ तो फिर हमने जहाँ पहले इलाज अपना करवाया था उन्नाव में, वहाँ करवाएंगे जाके। तो अभी पहले चलते हैं डॉक्टर के पास, फिर उसके बाद आके लंच बनाएंगे। तो चलिए, जब डॉक्टर के पास से आ जाएंगे फिर हम आपसे मिलते हैं। तो अभी हम यहाँ पे डॉक्टर के वहाँ से आ चुके हैं और ये देखिए हमारी दवाइयाँ मिली हैं। दवाइयाँ बाद में खाएंगे, पहले हम लंच बनाएंगे। लंच बना के लंच खा करके उसके बाद जो है हम दवाइयाँ खाएंगे। और फिर जो है लंच करके ही, जो होम्योपैथी के वैसे नुकसान नहीं करेगी, ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन जो लंच करके ज़्यादा सही रहता है बनाना। तो अभी हम यहाँ पे किचन में आ चुके हैं और यहाँ पे हम बना रहे हैं अंडा पराठा, जो कि हमारी बेटी खाएगी। और अभी देखिए यहाँ पे हमने सिर्फ रोटी बनाई, आटा गूंदा था, उसमें नमक डाल लिया था और रोटी ऐसी बेल ली थी। पराठा उसकी परत नहीं लगाई थी बिल्कुल भी। अब एक तरफ से हमने रिफ़ाइंड लगा के सेक लिया पराठे को, एक तरफ हमें रिफ़ाइंड अभी नहीं लगाना है, क्योंकि हमें अंडा इसमें चिपकाना है। अगर हम रिफ़ाइंड लगा देंगे तो फिर अंडा नहीं चिपकेगा, अंडा अलग हो जाएगा और वो पराठा अलग हो जाएगा हमारा। तो ये देखिए अभी हमारा यहाँ पे अंडा चिपक चुका है पराठे में। इसके बाद हम जो है इसमें रिफ़ाइंड डाल देंगे, उसके बाद पलट के सेक लेंगे। इसे सेकने के बाद फिर हम रोटियां बनाएंगे, जो कि ये हमारी बेटी खाएगी। उसके बाद जो रोटी बनाएंगे और अंडे की भुर्जी बनाएंगे, वो हम और हमारे हस्बैंड और एक और मेरा बेटा है वो खाएंगे। तो वो उसे अंडे की भुर्जी नहीं अच्छी लगती मेरी बेटी को, उसमें प्याज होता है ना ज़्यादा, थोड़ा उसे इस वजह से वो अच्छी नहीं लगती भुर्जी। इस वजह से वो अंडे का एग रोल बनवा लेती है, और उसमें भी आप वो एग रोल में भी वो अंडा और प्याज, हरी मिर्च और धनिया कुछ भी नहीं डलवाती है। अगर हम अपने लिए बनाएं तो उसमें सब कुछ डालें, लेकिन हम अपने लिए बनाते नहीं हैं।
तो उसके लिए एग रोल बनाने के बाद यहाँ पे हम रोटियाँ बना ले रहे हैं। आज चावल बनाने नहीं तो थोड़ी सी आज ज़्यादा रोटी बने, क्योंकि चावल होते हैं तो थोड़ी सी कम रोटी खाई जाती है और चावल नहीं होते थोड़ी सी ज़्यादा रोटी खाई जाती है। जब चावल होते हैं तो हम 1.5 रोटी खाते हैं, जब चावल नहीं होते तो हम सिर्फ 2 रोटी खाते हैं, क्योंकि मेरी रोटी बड़ी बड़ी होती है, लेकिन पतली होती, मोटी नहीं होती है मेरी रोटी। और यहाँ पे भी हम रोटी बना ले रहे हैं। उसके बाद हम अंडे की भुर्जी बना लेंगे। अंडे की भुर्जी बनाने के लिए हमने प्याज को पहले से कट करके रख लिया था, हरी मिर्च पहले से कट करके रख ली थी। धनिया मेरे पास थी नहीं तो हमने उसे नहीं कट किया था, फिर हमने मंगाई भी नहीं थी क्योंकि हस्बैंड नहाने चले गए थे, लाने वाला कोई था नहीं। जुमे का टाइम हो रहा था, आज जुमा था तो जुमे का टाइम हो रहा था, सब मस्जिद चले गए थे, इस वजह से लाने वाला कोई नहीं था, तो हमने धनिया को स्किप कर दिया। तो अभी हमने यहाँ पे रोटी बना के फिर उसके बाद अंडे की भुर्जी बना लेंगे। अंडे की भुर्जी बनाने के लिए आज हमने सरसों के ऑयल का यूज़ नहीं किया है, आज हमने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। तो अभी हमने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाल दिया। जब हमारा रिफाइंड ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें प्याज डाल देंगे। बहुत से लोग ज़ीरा भी डालते हैं, लेकिन हम ज़ीरा नहीं डालते हैं क्योंकि जो ज़ीरे से भुर्जी का कलर चेंज हो जाता है, इस वजह से हम नहीं डालते। तो अभी हमने यहाँ पे प्याज डाला, प्याज को थोड़ा सा हल्का सा गुलाबी कर लेंगे। जब हमारा प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाएगा तब हम इसमें मिर्च डाल देंगे। हमारा यहाँ पे प्याज ट्रांसपेरेंट हो चुका है, हम यहाँ पे मिर्च डाल देंगे। उधर देखिए दूध भी उबल रहा है क्योंकि दूध वाले आ गए थे, लगे हाथ हमारे दूध भी खोल जाएगा। अब हम यहाँ पे नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने के बाद हम इसमें मसाले और ऐड करेंगे। नमक ऐड करने से क्या होता है, हमारा प्याज जल्दी से गल जाता है। तो अभी हमें यहाँ पे प्याज गलाने की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन आदत है ना प्याज में नमक डालने की, तो हमने डाल दिया था पहले। नमक डालने के बाद हमने इसमें हल्दी पाउडर डाला, मिर्च डाली, उसे भून लिया अच्छे से। हल्दी को अच्छे से भून लेना ताकि हल्दी की थोड़ी सी जो स्मेल आती है वो चली जाए। इसके बाद हम इसमें जो है गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाले में हमारे में है लकड़ी नहीं है, सॉरी, जायफल भी नहीं है, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग और काली मिर्च है, सिर्फ इतना डाला है और ज़्यादा मसाले नहीं डाले। तो उसके बाद हम यहाँ पे 3 अंडे थे, तो यहाँ पे हम 3 अंडे फोड़ देंगे। फोड़ने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसकी भुर्जी बना देंगे। यहाँ पे हमारी भुर्जी बनके तैयार हो जाएगी। फिर उसके बाद लंच लगा देंगे, हस्बैंड लंच कर लेंगे, फिर हमारा खाना भी हो जाएगा। फिर उसके बाद हम नमाज़ का टाइम हो जाएगा, नमाज़ पढ़ लेंगे। तो चलिए आगे देखिए क्या है वीडियो में। तो अभी हम यहाँ पे अंडे की भुर्जी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और चलेंगे हस्बैंड को खाना दे देंगे। फ्रेंड्स देखिए अभी 12 बज चुका है, आपको पास से दिखा रहा है, ये देखिए 12 बज चुका है और हम लंच से सब खाए से फारिग हो चुके हैं। इसके बाद हमें ये अपनी लेनी है दवा, अभी हम ये दवा ले लेंगे। देखिए ये लेनी है, ये है दूसरी दवा और ये है तीसरी दवा। देखो फ़ायदा होता है कि नहीं होता है। तो फ्रेंड्स यहीं पे हम अपने वीडियो का एंड कर रहे हैं। अगर आपको थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए बाय, अल्लाह हाफिज़।